मगरमच्छ और बंदर की कहानी। एक समय की बात है, एक जंगल में एक प्यारा सा बंदर और एक मगरमच्छ रहते थे। बंदर एक पेड़ पर रहता था और उसके पास बहुत सारे मीठे फल होते थे। एक दिन मगरमच्छ को वहां आते हुए देखा और वह बंदर से बहुत घुल मिल गया। वह बंदर से बोला, तुम्हारे फल कितने मीठे हैं, क्या तुम कुछ फल दे सकते हो? बंदर ने खुशी खुशी मगरमच्छ को कुछ फल दिए। अब हर दिन मगरमच्छ बंदर से फल लेने आता था और वे अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन मगरमच्छ ने बंदर से कहा, मैं घर पर अपनी पत्नी को फल देने ले जाऊं, क्या तुम मुझे कुछ और फल दे सकते हो? बंदर ने फिर से उसे फल दिए और कहा, मुझे खुशी है कि तुम अपनी पत्नी के लिए फल ले जाओ। मगरमच्छ ने सोचा, मैं इन मीठे फलों को अपनी पत्नी को दूंगा और फिर उसे कहूंगा कि ये फल बंदर ने दिए हैं। शायद वह उसे खाने के लिए बुलाएगी और मैं उसे मार डालूंगा। मगरमच्छ ने एक चाल चली और वह अपनी पत्नी के पास गया। उसने पत्नी को बताया कि फल बंदर ने दिए हैं और कहा, मुझे लगता है उसका दिल बहुत मीठा होगा और मैं उसे खा लूंगा। पत्नी ने मगरमच्छ से कहा, तुम उसे मारने की बजाय उसे बुलाओ और उसकी परीक्षा लो। मगरमच्छ ने बंदर को अपने घर बुलाया। बंदर ये समझ गया कि कुछ गड़बड़ है। उसने मगरमच्छ से कहा, मैं तो तुम्हारे घर पर आकर अपना दिल वहां छोड़ आया हूं। अगर तुम चाहते हो तो मुझे उसे लेने जाना होगा। मगरमच्छ ने इसे सच मान लिया और बंदर उसकी पीठ पर बैठकर नदी की ओर चला। लेकिन जैसे ही वे नदी के बीच में पहुंचे, बंदर ने समझ लिया कि मगरमच्छ उसे मारने का मन बना रहा है। वह बहुत समझदार था और उसने सोचा, मुझे तो पहले ही अपने दिल को घर पर छोड़ देना चाहिए था। बंदर ने मगरमच्छ से कहा, तुम जानते हो, मैं अपने दिल को घर पर छोड़ आया था। मैं वहां जाकर अपना दिल लाऊंगा और फिर तुम्हारे साथ वापस आऊंगा। मगरमच्छ को यह सुनकर लगा कि वह अपने काम को पूरा नहीं कर पा रहा है। उसने बंदर को वापस छोड़ दिया। बंदर सुरक्षित घर लौटा और फिर कभी मगरमच्छ से दोस्ती नहीं की। सीख, बुद्धिमानी से हर मुश्किल से बाहर निकला जा सकता है।